मेरा नाम बालकिशन है जी। बालकिशन जी, किन्ने पिंड इतों पानी लेके जाते हैं, क्योंकि नहर के डेड बॉडियां अक्सर आउंदियां ने, होर भी बड़ा समान सुट्टिया जाता है, की कारण है तुहानूं इह पानी पीण लई मिलदा? साडा सब तो वध मतलब वड्डा कारण है, साडा जिहड़ा पीण दा पानी है वह बिल्कुल खराब हो चुका है, गंदा पानी है। असीं सरकार नूं कई बार मतलब जिवें कोई मंत्री आंदा एप्लीकेशन वगैरह भी दित्तियां ने, पंचायतां ने इकट्ठे होकर लोगों ने इकट्ठे होकर, अज तक किसी ने मतलब कोई सार नहीं ली। जो वोट आते हैं तो इतने सारे आते हैं, सारे हामी भरते हैं, लेकिन पानी की समस्या साड़ी किसी ने हल नहीं करी। अच्छा, गंदा पानी पीण करके मेरे पिंड घट्टो घट इस टाइम, अज 11 तरीक है, अगे 11 अगस्त 2020 की गल है, इस टाइम घट्टो घट भी 7 पेशेंट तो कैंसर दे ने इस टाइम, जिन्हों का संगरूर टाटा मेमोरियल तो इलाज चल रहा। अच्छा, उन्होंने घट्टो घट भी पिछले 2 महीनों के दौरान घट्टो घट 3 की डैथ हो चुकी है। ਇਹ ਸੱਚਾਈ ਹੈ ਪਿੰਡ ਦੀ। ਕੀ ਕਾਰਨ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਪਾਣੀ ਪੀਣ, ਕਿੰਨੇ ਪਿੰਡ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜੇ ਮਤਲਬ ਨਹਿਰ ਦੇ ਦੋਨੇ ਪਾਸੇ ਪਿੰਡ ਲੱਗਦੇ ਨੇ, ਜਿਵੇਂ ਠਸਕਾ ਹੈਗਾ, ਬਾਮਣੀ ਵਾਲਾ, ਭੂਲਣ, ਕਰੋਧਾ, ਮਾਂ ਸੰਘਾਲਾ, ਜਿਹੜੇ ਦੋਨੇ ਪਾਸੇ ਪਿੰਡ ਦੇ ਸਾਰੇ ਮਤਲਬ ਇੱਥੋਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਪਾਣੀ। ਕੀ ਪਿੰਡ ਦਾ ਪਾਣੀ, ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਦਾ ਪਾਣੀ ਜਿਹੜਾ ਪਿੰਡਾਂ ਦਾ, ਜਿਹੜਾ ਬਿਲਕੁਲ ਖਰਾਬ ਪਾਣੀ ਹੈ ਸਾਡਾ, ਮਤਲਬ ਇਹ ਸਮਝ ਲਓ ਵੀ ਮਤਲਬ ਉਸ ਪਾਣੀ ਪੀਣ ਨਾਲ ਵੀ ਸਿਹਤ ਬਣਦੀ ਨਹੀਂ, ਖਰਾਬ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਵੀ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਦਾ ਘਰ ਹੈ। ਹਾਂਜੀ, सरकार तो यह मांग करते हैं भी सानू मतलब जो पीने का पानी है नहर तो मुहैया कराया जाए। कोई ट्रीटमेंट प्लांट बारे भी कहना चाहते? हाँ जी, भी मतलब उन्होंने कोई मतलब जिम्मे वाटर सप्लाई का कोई सिस्टम बनता है, भी उन्होंने आर ओ वगैरह ला के पानी सोध के पिंड वाले जिन्हें भी मतलब लोग ने उन्होंने स्वच्छ पानी दिता जाए। मेरा नाम कुलदीप है जी। कुलदीप जी, पानी जो भाखड़ तो भर के ले जा रहे हो, की कारण है, क्योंकि भाखड़ा का पानी बिल्कुल डेड बॉडी वगैरह आ गई ने। हाँ जी, डेड बॉडी आती नहीं, साढ़े पिंड का पानी बिल्कुल खराब है, इस करके सानू यहाँ पानी ले जाना पैंदा है जी। किन्ने टाइम तो पानी तुसी इत्थों ले जा रहे हो? इत्थे कम से कम 6-7 साल हो गए जी, साडा पिंड का बहुत बुरा हाल है। ਕਿੰਨਾ ਕੁ ਪਾਣੀ ਖਰਾਬ ਹੈ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦਾ? ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਪਿੰਡ ਨੇ ਇੱਥੋਂ ਪਾਣੀ ਲੈ ਜਾਂਦੇ ਨੇ? ਕਿੰਨੇ ਪਿੰਡ ਨੇ ਇੱਥੇ? ਬਾਮਣੇ ਵਾਲਾ, ਮਾਂ ਸਿੰਘ ਵਾਲਾ ਕਿ ਸਾਰੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦਾ ਹੀ ਪਾਣੀ ਖਰਾਬ ਹੈ? ਹਾਂਜੀ, ਸਾਰੇ ਪਿੰਡਾਂ ਦਾ ਪਾਣੀ ਖਰਾਬ ਹੈ ਜੀ। ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਕਿਸੇ ਸਰਕਾਰ ਵਗੈਰਾ ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਸਾਰ ਲਈ ਹੈ? ਨਹੀਂ ਜੀ, ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਸਾਰ ਨਹੀਂ ਲਾਈ ਸਾਡੀ। ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਈ ਪਿੰਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਟ੍ਰੀਟਮੈਂਟ ਪਲਾਂਟ ਕੋਈ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ? ਨਹੀਂ ਜੀ, ਕੋਈ ਲਗਾਇਆ ਨਹੀਂ ਗਿਆ ਜੀ ਅਭੀ ਤੱਕ। ਕੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੋਂ ਪਾਣੀ ਲੈ ਜਾਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ? ਇਹ ਪਾਣੀ ਸਾਡੇ ਪਿੰਡ ਦਾ ਖਰਾਬ ਹੈ ਜੀ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਪਾਣੀ ਲੈ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ ਜੀ। ਇੱਥੇ ਡੈੱਡ ਬੋਡੀਆਂ ਸਭ ਕੁਝ ਆਉਂਦਾ ਜੀ, ਫਿਰ ਵੀ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਸਾਡੀ ਜੀ। ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਬਿਮਾਰੀ ਲੱਗਣ ਦਾ ਵੀ ਖਾਸ ਸਾਈਡ? ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ, ਬਿਮਾਰੀ ਲੱਗਣ ਦਾ ਵੀ ਫਿਰ ਕਿ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਜੀ, ਲੈਣਾ ਪੈਂਦਾ ਜੀ। ਅਸੀਂ ਇੱਥੇ ਦੇਖਿਆ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਪਾਣੀ ਪੀ ਰਹੇ ਸੀ, ਕੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿਤੇ ਇਹ ਵੀ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਿਆ ਵੀ ਕੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਪਾਣੀ ਪੀ? ਕਾਰਨ ਦਾ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਦੇਖੋ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਸੱਚਾਈ। ਚੱਲ ਲੇਟ ਜਾ ਜੀ, ਉਹ ਖੇਤਾਂ ਦਾ ਹਰਾ ਚਾਰਾ ਵੱਢ ਗਿਆ ਜੀ। ਤੁਸੀਂ ਵਿੱਚ ਨਾ ਬੋਲੋ, ਫਿਰ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਸ਼ਾਟ ਉਹਦਾ। ਹਾਂ ਚੱਲ, ਕੀ ਕਾਰਨ ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਆਪਾਂ ਇੱਥੋਂ ਪਾਣੀ ਪੀਣਾ ਪੈ ਰਿਹਾ? ਸਾਡੀ ਤਾਂ ਮਜਬੂਰੀ ਹੈ ਜੀ, ਪੀਣਾ ਤਾਂ ਪੈਂਦਾ ਹੈ ਜੀ, ਪਿੰਡ ਦਾ ਬੁਰਾ ਹਾਲ ਹੈ ਜੀ, ਹੋਰ ਕੀ ਕਰੀਏ ਜੀ। ਕੀ ਨਾਮ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਜੀ? ਮੈਂ ਦਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ। ਦਲਵੀਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਪਾਣੀ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਸੁਣੀ, ਇਸ ਪਿੰਡ ਦੀ ਬੜੀ ਸਮੱਸਿਆ ਹੈ, ਭਾਖੜਾ ਤੇ ਜਾਣਾ ਪੈਂਦਾ, ਕਿੰਨੇ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਪੈਂਦੇ ਇੱਥੋਂ ਤੇ ਕਿੰਨੇ ਪਿੰਡ ਉੱਥੇ ਪਾਣੀ ਭਰਨ ਲਈ ਜਾਂਦੇ? 2 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਪੈਂਦਾ ਸਰ, 2 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਪੈਂਦਾ, ਅਤੇ ਭਾਖੜੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਪਿੰਡ ਦਾ ਪਾਣੀ ਇੰਨਾ ਗੰਦਾ, ਬੇਹੱਦ, ਕਮ ਸੇ ਕਮ 1300 TDS ਪਲੱਸ ਵੇਸੋ ਸਰ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਯਾਨੀ ਕਿ ਬਾਰਿਸ਼ ਦਾ ਪਾਣੀ ਵੀ ਇਹਦੇ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਮਰੇ ਹੋਏ ਪਸ਼ੂ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਲਾਸ਼ ਵੀ ਆਉਂਦੀਆਂ ਨੇ ਸਰ। ਬਾਕੀ ਜਿਹੜੀ ਜਨਾਨੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਤੂੰ ਇਹ ਤਾਂ ਸਪੈਸ਼ਲ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਤਾਂ ਰੱਖਿਆ ਨਹੀਂ ਸਰ ਉੱਥੇ, ਵੀ ਠੀਕ ਹੈ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਭਾਖੜੇ ਜਾ ਕੇ ਲੇਡੀਜ਼ ਨੂੰ ਪਾਣੀ ਭਰ ਕੇ ਦੇ ਦੇਗਾ। ਇੱਕ ਅੱਧੀ ਲੇਡੀਜ਼ ਯਾਨੀ ਕਿ ਕਮ ਸੇ ਕਮ 4-5 ਲੇਡੀਜ਼ ਇੱਥੇ ਡੁੱਬੀ ਵੀ ਗਈਆਂ ਨੇ ਜੀ, ਛੋਟੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜੀ, ਘਰੇ ਕੋਈ ਹੁੰਦਾ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਯਾਨੀ ਕਿ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਚੱਲ ਠੀਕ ਹੈ ਪਾਣੀ ਲਿਆ। ਬਾਕੀ ਪਿੰਡ ਦਾ ਪਾਣੀ ਇੰਨਾ ਗੰਦਾ, ਬੇਹੱਦ ਸਰ। ਕਿੰਨੇ ਸਮੇਂ ਤੋਂ ਇਹ ਪਾਣੀ ਤੋਂ? ਕਮ ਸੇ ਕਮ ਸਰ, ਕਮ ਸੇ ਕਮ 20-25 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਸਰ। ਕੋਈ ਸਰਕਾਰਾਂ ਨੇ ਕੋਈ ਸਾਰ ਨਹੀਂ? ਕੋਈ ਸਾਰ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦੀ ਸਰ, ਹਰ ਯਾਨੀ ਕਿ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਚੋਣਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨੇ ਅਤੇ ਹਰ ਪਾਰਟੀ ਝੂਠ ਮਾਰਦੀ ਹੈ ਸਰ, ਕੋਈ ਸਾਰ ਨਹੀਂ ਲੈਂਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਮੰਗ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੇ? ਮੰਗ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਸਰ, ਬਈ ਸਾਨੂੰ ਪੀਣ ਦਾ ਪਾਣੀ ਭਾਖੜਾ 'ਚੋਂ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਵਾਟਰ ਕੋਈ ਸੋਰੀ ਯਾਨੀ ਕਿ ਕੋਈ ਵਧੀਆ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰਬੰਧ ਕਰੇ ਪਾਣੀ ਪੀਣ ਦਾ। ਠੀਕ ਹੈ ਕਿੰਨੇ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਪੈਂਦੇ ਜੀ? ਨਹਿਰ ਭਲੇਣ ਜਾਵਾਂ ਜੀ। ਕਿੰਨੇ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੋਂ ਹੋਗੀ ਜੀ? 2-3 ਮੀਟਰ ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਤੋਂ। ਕੀ ਸਮੱਸਿਆ ਜਿਹੜਾ ਪਾਣੀ ਦੀ ਪਿੰਡ 'ਚ ਕੀ ਸਮੱਸਿਆ? ਪਾਣੀ ਸਾਫ਼ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਹੈ ਜੀ, ਗੰਦਾ ਪਾਣੀ ਹੈ ਜਮਾ।
रणधीर सिंह जी की समस्या थोड़े पिंड की पानी की जो सारा पिंड इतने नहर के भाखड़ा के उपर पानी लैन आता है क्योंकि जो भाखड़ा का पानी देखा जाए क्योंकि ये डेड बॉडिया आनियां ने होर कूड़ा करकट आता किमें देखते हो की समस्या थोड़े पिंड वड्डी गल तो है कि मेरे पिंड च नहर का पानी पीण वास्ते सानू मजबूरन ये पानी अपनाना पै रहा है क्योंकि साढ़े पानी का जोड़ा पीण वाला सत्र वो बहुत हेठा चला गया है जोड़ा हेठला पानी है उसकी जी गुणवत्ता है वह साढ़े पिंड इन बीमारियां फैला रही ने जिमें कि गोडे तो मोडे तो जिमें हैपेटाइटिस बी है कैंसर है अज भी जो असी टैसट कराइए कैंसर के घट्टो घट्ट इस पिंड भी पेसेंट का ट्रीटमेंट लै रहे हैं तो उन्हों का सारे का बहुत बुरा हाल है। मैं मौके दरकारा तो समय समय सर असी आवाज़ चुकते रहे हाँ तो किसी सरकार ने साड़ी सारनी ली किस कारण किन्ने पिंड ने जो इतों पानी लेके जाते हैं नहर तो किन्ने पिंड ने जिहड़े जिहड़े पिंड इस भाखड़ा नहर तो लग रहे ने नेड़े तेड़े जिवें साडे गुआंढी पिंड ने हरियाणे तो भी इत्थे लैके जांदे ने गलाडी पिंड भी इत्थों लैके जा रहा रामगढ़ पिंड भी इत्थों लैके जा रहा ठसका ते बाणी वाला पिंड भी नहरी पानी नाल मजबूरन चेयरमैन भी रहे ने पिछले समय दौरान कोई सार लई उन्होंने देखो जी साडे साबका खजाना मंत्री सी उन्होंने समय के अनुसार अपनी आवाज़ बुलंद करन वास्ते फाइलां जरूर अपलाइया कराइया सी पर सरकार बदलन कारण वह भी मजबूरन जिहड़े साडे मौका दे साबका मुख्यमंत्री पंजाब बीबी रजिंदर कौर पठल इतों पांच बारी जितती भी रही है तो हूँ इतने हलका इंचार्ज भी लगी हुई है सही ड्यूटी तो मैनेज उन्हां दी बनती है कि आप इस हल्के तो पांच बारी नुमाइंदगी की है तो इन्हां लोगों की जाके कोई समस्या का समाधान करिए तो अज तक वह करीब करीब तीन साल हो गए सरकार बनी नूं इस पिंड च तां कि पूरे हल्के च तीन चार चक्कर लगे ने तो सानू बड़ी नमोसी है इस गल दी। असीं वर्तमान सरकार कैप्टन साहब नूं यही अनुरोध करते हैं कि लोगों का जल ही जीवन है जल है तो कल है जे जल है तो इसका निर्माण करके इस लोगों की समस्या का समाधान किया जाए आही बेनती साड़ी इस कैप्टन की कांग्रेस सरकार तो बेनती हाँ ये बारे में जो ये मसला मेरे ध्यान दे विच आया तो मेरे वालों एस डी ओ मिस्टर सुखदेव सिंह जिहड़े वाटर सप्लाई एंड सैनिटेशन दे हैगे ने उन्हां नाल गल कीती गई तो उन्हां वालों दस्या गया कि 2010 दे विच उत्थे वाटर सप्लाई स्कीम जिहड़ी है उत्थे कमीशन की गई सीगी ते 1500 लीटर की कपैसिटी का जिहड़ा आर ओ प्लांट है उत्थे लगाया गया सी और जिहड़ा आर ओ प्लांट है वह कमीशन होया सी 2017 दे विच तो हूँ यह बिल्कुल वर्किंग कंडीशन दे विच है और लेकिन जेडे पिंड दे लोग है वो भाखड़ा नहर दे विचों पानी लियाना प्रैफर करते हैं और जेड़ा उत्थे पता लग्या सी मैनू कि उन्हूं जेड़ा प्लांट नूं ताला ही लगाया होया है तो उदे बारे विच मेरी BDPO नाल और सरपंच नाल इहदे बारे च गल कीती गई तो उन्हां वल्लों कहा गया कि क्योंकि कोई लोग इत्थों पानी लैणा नहीं चाहुंदे सी इसलिए ताला लगा दिता तो हूँ मैं उन्होंने हिदायत की है कि इनू सवेर तो खोलनगे तो उस तो इलावा भी STO का यह कहना सीगा कि कुछ सरकार वालों रेट फिक्स किए गए हैं जिहड़े रेटा तो RO ऑर्डर लोगों को दिता जाना हुंदा है कि कुछ पुराने बिल भी पेंडिंग पए ने तो लोग हूँ जी अगे जे पेमेंट करे तो वो जोड़ा RO प्लांट का बिजली का बिल है तो जोड़ा उत्थे अटेंडेंट रख्या जाना है ये दोनों का जोड़ा खर्चा है जोड़ा लोगों वालों RO की पेमेंट की जाऊगी पानी की ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਹੀ ਰਿਕਵਰ ਕੀਤਾ ਜਾਣਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਵੱਲੋਂ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਸੀ ਇਸ ਕਰਕੇ ਉਹਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਤਾਲਾ ਲਗਾ ਕੇ ਸਰਪੰਚ ਨੂੰ ਚਾਬੀ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਸੀ ਲੇਕਿਨ ਹੁਣ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਡਿਮਾਂਡ ਦੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਉਸਨੂੰ ਹਿਦਾਇਤ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ ਕਿ ਕੱਲ੍ਹ ਤੋਂ RO ਪਲਾਂਟ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਖੋਲ੍ਹਿਆ ਜਾਵੇ ਗੇਟ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਅਟੈਂਡੈਂਟ ਵੀ ਰੱਖਿਆ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਜੋ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਪਾਣੀ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਮੱਸਿਆ ਉਹਦੇ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛੁਟਕਾਰਾ ਮਿਲੇ ਲੇਕਿਨ इस तो इलावा भी जे पिंड वासियां वल्लों मेरे ध्यान दे विच भी कोई मामला लिया जाऊगा तो मेरे वल्लों उहदा भी पूरा निपटारा करन दी कोशिश कीती जाऊगी। जिहड़ी उहनां दी समस्या उह कहिंदे वी ज्यादा नहरी विभाग नहरी पानी सानूं दित्ता जावे पिंड वालियां नूं जां मतलब उत्थे जिहड़ा पानी दा हुण बोर लग्या होया उह डूंघा ना होण करके पानी साफ सुथरा नहीं आ रहा ते उहदे लई वी प्रबंध कीता जावे किवें करां। हाँ उहदे बारे STO वाटर सप्लाई एंड सैनिटेशन ने सानू दस्या हैगा कि इहदे बारे च प्रपोजल बनाया जा रहा कि उत्थे कनाल बेस्ड जिहड़ा वाटर सप्लाई सिस्टम लगाया जाए उहदे बारे प्रपोजल जिहड़ा वह तैयारी अधीन हैगा उहदे बारे विचार हो रही है ते वह इरीगेशन डिपार्टमेंट दी अथॉरिटीज़ दे नाल वह मैटर है जिहड़ा उहने टेकअप कीता हैगा ते मेरे वल्लों भी उहदे बारे दे विच उहनां तों जानकारी लई जाऊगी कि वह किस स्टेज ते है और जल्दी तो जल्दी करवाने की कोशिश की जाएगी।
Thank you.